प्यारे बच्चों, देखो चॉकलेट केक। चॉकलेट केक को हिंदी में चॉकलेट केक कहते हैं। ये चॉकलेट स्वाद का मीठा केक ये है चॉकलेट केक। प्यारे बच्चों, देखो वेनिला केक। वेनिला केक को हिंदी में वनीला केक कहते हैं। ये हल्का और मीठा केक होता है। ये है वनीला केक। प्यारे बच्चों, देखो स्ट्रॉबेरी केक। स्ट्रॉबेरी केक को हिंदी में स्ट्रॉबेरी केक कहते हैं। ये स्ट्रॉबेरी स्वाद का केक है। ये है स्ट्रॉबेरी केक। Slice, juicy. प्यारे बच्चों, देखो पाइनएप्पल केक। पाइनएप्पल केक को हिंदी में अनानास केक कहते हैं। ये खट्टा मीठा स्वाद का केक है। ये है अनानास केक। प्यारे बच्चों, देखो ब्लैक फॉरेस्ट केक। ब्लैक फॉरेस्ट केक को हिंदी में ब्लैक फॉरेस्ट केक कहते हैं। यह चॉकलेट और क्रीम से बना केक है। ये है ब्लैक फॉरेस्ट केक। प्यारे बच्चों, देखो व्हाइट फॉरेस्ट केक। व्हाइट फॉरेस्ट केक को हिंदी में व्हाइट फॉरेस्ट केक कहते हैं। ये क्रीम और चेरी वाला केक है। ये है व्हाइट फॉरेस्ट केक। प्यारे बच्चों, देखो रेड वेलवेट केक। रेड वेलवेट केक को हिंदी में रेड वेलवेट केक कहते हैं। ये नरम और स्वादिष्ट केक है। ये है रेड वेलवेट केक। वाओ। प्यारे बच्चों, देखो बटर स्कॉच केक। बटर स्कॉच केक को हिंदी में बटर स्कॉच केक कहते हैं। ये मीठा और कुरकुरा केक है। ये है बटर स्कॉच केक। प्यारे बच्चों, देखो फ्रूट केक। फ्रूट केक को हिंदी में फ्रूट केक कहते हैं। ये फलों से बना स्वादिष्ट केक है। ये है फ्रूट केक। प्यारे बच्चों, देखो मैंगो केक। मैंगो केक को हिंदी में आम केक कहते हैं। ये आम स्वाद का केक है। ये है आम केक। प्यारे बच्चों, देखो कॉफी केक। कॉफी केक को हिंदी में कॉफी केक कहते हैं। ये कॉफी स्वाद का केक है। ये है कॉफी केक। प्यारे बच्चों, देखो आइसक्रीम केक। आइसक्रीम केक को हिंदी में आइसक्रीम केक कहते हैं। ये ठंडा और मीठा केक है। ये है आइसक्रीम केक। प्यारे बच्चों, देखो चीज केक। चीज केक को हिंदी में चीज केक कहते हैं। ये क्रीमी और मुलायम केक है। ये है चीज केक। प्यारे बच्चों, देखो कप केक। कप केक को हिंदी में कप केक कहते हैं। ये छोटा और प्यारा केक होता है। प्यारे बच्चों, देखो स्पंज केक। स्पंज केक को हिंदी में स्पॉन्ज केक कहते हैं। ये हल्का और नरम केक होता है। ये है स्पॉन्ज केक। सॉफ्ट बाउंस। प्यारे बच्चों, देखो ड्राई केक। ड्राई केक को हिंदी में ड्राई केक कहते हैं। ये बिना क्रीम का केक होता है। ये है ड्राई केक। प्यारे बच्चों, देखो कैरेट केक। कैरेट केक को हिंदी में गाजर केक कहते हैं। यह गाजर से बना हेल्दी केक है। ये है गाजर केक। That's yummy. प्यारे बच्चों, देखो बनाना केक। बनाना केक को हिंदी में केला केक कहते हैं। यह केले से बना मीठा केक है। ये है केला केक। प्यारे बच्चों, देखो ओरियो केक। ओरियो केक को हिंदी में ओरियो केक कहते हैं। यह बिस्कुट से बना स्वादिष्ट केक है। ये है ओरियो केक। प्यारे बच्चों, देखो किट कैट केक। किट कैट केक को हिंदी में किट कैट केक कहते हैं। ये चॉकलेट और वेफर से बना केक है। ये है किट कैट केक। प्यारे बच्चों, वीडियो यहीं खत्म होती है। पसंद आए तो मुस्कुराना मत भूलना। धन्यवाद।